और अब जब वियान को कोल्ड या कफ होता है, मैं भी वही भरोसा रखती हूँ बेबी ऑर्गेनो के कोल्ड एंड कफ रिलीफ कॉम्बो पर। सीतोपलादी चूरन एक पुरानी आयुर्वेदिक रेसिपी है जिसमें पीपली और त्वक जैसे पावरफुल इंग्रेडिएंट्स होते हैं। मैं इसे थोड़ा हनी के साथ मिक्स करके वियान को देती हूँ। इट हेल्प्स अनब्लॉक हिज नोज, सूद हिज थ्रोट एंड ईज चेस्ट कंजेशन। और उसके साथ ही मैं यूज करती हूँ कोल्ड रिलीफ रोल ऑन जिसमें लैवेंडर और पेपरमिंट ऑयल्स होते हैं। आई जेंटली अप्लाई इट ऑन हिज चेस्ट, बैक एंड फीट एंड ट्रस्ट मी, ड्राई कफ, थ्रोट इन्फेक्शन सब में रिलीफ मिलता है। उससे अच्छी नींद भी आती है। मॉम्स, अगर आप भी अपने बेबी के लिए सेफ और नेचुरल सॉल्यूशन ढूंढ रहे हो, देन डू ट्राई बेबी ऑर्गेनो का कोल्ड एंड कफ रिलीफ कॉम्बो।